नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त अमित शर्मा और आप देख रहे हैं मैन मैकेनिक गैराज। तो ये है टाटा की टियागो और इसमें कई सारी प्रॉब्लम है। सबसे पहले तो आप ये प्रॉब्लम देख लो, इसका जो है जो माउंटिंग है और इसकी जो ब्रैकेट है वो थोड़ी सी प्रॉब्लम है उसमें। इसका रबड़ फट चुका है जिससे कि गाड़ी में कुछ आवाज़ें आ रही हैं और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। जैसे इसमें कि जब गाड़ी स्लो चल रही है तभी आवाज़ आ रही है, ना तो हाई स्पीड में आ रही है ना तो काफ़ी ज़्यादा स्लो में आ रही है। लेकिन जब थोड़ी सी ख़राब रास्तों पे आ रही है चल रही है तो यहाँ पर थोड़ी सी साउंड आ रही है। तो इसका सस्पेंशन मैंने खोल लिया है क्योंकि गाड़ी वाले कह रहे हैं कि इसके सस्पेंशन में प्रॉब्लम है। तो इसका मैं विन नंबर लेकर जाऊँगा और इसके पार्ट को ऑर्डर भी लगाना है। तो ये इसका सस्पेंशन जो है मैंने खोल लिया है और जस्ट अब हम इसको लेके जाएंगे इसको चेक कराने। तो इसका सस्पेंशन जो है वो ऑर्डर पे लगा है और इसके 5500 से 6000 के करीब इसका जो है एक साइड का सस्पेंशन आ रहा है फ्रंट का, और जो कि काफ़ी महंगा है किसी भी आम गाड़ी से। इसीलिए लोग मारुति की तरफ ज़्यादा भागते हैं कंपेयर टू टाटा, क्योंकि इसके जो मेंटेनेंस पार्ट्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा महंगे हैं। और हम गाड़ी को स्कैन भी कर रहे हैं क्योंकि कार में थोड़ी सी मिसिंग है और क्योंकि शाम को ये डिलीवर करना है। क्योंकि जब भी कोई गाड़ी लाता है और शाम तक मांगता है तो यहाँ पर प्रॉब्लम क्या होती है कि कम्प्लीटली डिटेल में जो है हम कार को नहीं स्कैन कर पाते हैं या कोई प्रॉब्लम नहीं जो है पता चल पाती है, जिसके कारण क्या होता है कि गाड़ी में प्रॉब्लम बनी रहती है। अगर आप गाड़ी में हड़बड़ी से अगर कोई काम कराते हो तो प्रॉब्लम ये होती है कि प्रॉब्लम तो दूर नहीं होती, ऊपर से क्या होता है कि प्रॉब्लम अब उसको सही करने में कई चीज़ें खुलती हैं और कई चीज़ें चेक करनी पड़ती हैं, जिसकी वजह से ये जो है प्रॉब्लम बनी रहती है। तो अभी कार में मिसिंग है तो हम इसको स्कैनर से चेक कर रहे हैं, क्योंकि इसका हम जो है फॉल्ट कोड भी चेक करेंगे। क्योंकि चेक इंजन आ नहीं रही है तो हम फॉल्ट कोड भी एक बार चेक करेंगे और साथ ही साथ लाइव डेटा भी चेक करेंगे, जिससे क्या है कि हमें ये पता रहे कि कार की सभी चीज़ें प्रॉपर काम कर रही हैं। अगर प्रॉपर काम नहीं कर रही होंगी तो हम इसमें कुछ करेंगे। और इस गाड़ी में काफ़ी सारी प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले तो इसका रेडिएटर फ़ैन जो है वो साउंड कर रहा है, तो वो हम निकाल कर चेक करेंगे कि क्या प्रॉब्लम है। कौन दुकान चला रहा है? दुकान है हाँ? अब जो है हम इसका ये फ़ैन निकालेंगे, क्योंकि सराउंड आप आवाज़ सुन रहे होंगे, ये फ़ैन जो है वो ढीला है। तो हम इसको टाइट करने की कोशिश करते हैं किसी तरह। और क्योंकि अगर आप इसके फ़ैन में प्ले देख रहे होगे तो प्ले भी है, जिसकी वजह से फ़ैन अपनी जो स्पीड है उस स्पीड से चल नहीं रहा है। तो हमें इस फ़ैन को निकालना, और ये कुछ साउंड भी कर रहा है। तो चलिए अब हम जो है इसको बाहर निकालते हैं। और हमने ये वाटर बॉटल जो है वो खोल के इधर कर दी है, कूलेंट बॉटल, और यहाँ से क्लिप निकाल दी है। अभी हम इससे खोल के बाहर करते हैं। तो ये पंखा जो है निकल गया है, वो यहाँ पे हल्का सा प्ले है। तो जो है हम अब इसको खोल के जो है एक वॉशर डाल के इसको टाइट करेंगे, जिससे कि इसमें प्ले जो है वो ख़त्म हो जाए। तो ये हमने टाइट कर दिया है, क्योंकि इसकी पंखी में कोई गड़बड़ नहीं है, गड़बड़ इसकी मोटर में है। ये जो आप साउंड सुन रहे हैं ये जो है ये साउंड मोटर की है, जैसे अगर आप लोग देख पा रहे हो
तो ये साउंड मोटर के है, क्योंकि मैंने अलग से पंखे निकाल के चेक कर लिया है। ये पूरा मोटर का साउंड है, तो इसकी जब मोटर चेंज होगी तब ये जाके साउंड ख़त्म होगा। तो इसका पैनल हमने खोला है, दरवाज़ा जो है भड़ भड़ करके आवाज़ कर रहा है। तो टाटा की बेस्ट चीज़ ये है कि अभी तक मैंने प्लास्टिक देखा था और इसमें यहाँ फोम दिया हुआ है साउंड प्रूफिंग के लिए, तो काफ़ी अच्छी चीज़ दी है यहाँ पर। तो अब हम इसके 2-3 बटन जो हैं इसी में रह गए हैं और बाकी से लगभग सब निकल गए हैं, तो हम इसको भी सेफली निकाल लेंगे, क्योंकि मेरे पास एक्स्ट्रा बटन है नहीं तो फिर दिक्कत हो जाएगी बाद में। तो चलिए पहले इसको हम निकाल कर इसके साउंड का कारण देखते हैं और उसको सॉल्व करते हैं। तो ये सॉकर जो है वो मैं चेक करा के ले आया हूँ, क्योंकि ये सॉकर जो है बिल्कुल ख़राब नहीं था। बस इसका सॉकर का जो बफर माउंट था ऊपर वाला, जो यहाँ टाइट होता है, ये ढीला था। और इसमें यहाँ पे ये कैम्बर बोल्ट लगा हुआ है, यानी कंपनी में या कहीं भी इसमें कैम्बर का काम हुआ है या कंपनी फिटेड ये चीज़ दी गई है, जिससे कि अगर गाड़ी का कैम्बर आउट होता है तो आप जो है कैम्बर मिला सकते हैं, जिससे कि आपकी गाड़ी का टायर जो है वो कम घिसेगा। तो चलिए फटाफट इसको जो है फिटिंग कर लेते हैं, क्योंकि इसमें साउंड तो है किसी गाड़ी में, या तो स्टीयरिंग बुश का है। अब क्योंकि गाड़ी में लगभग सभी चीज़ें मैंने रिंग रॉड चेक कर ली है, ये भी सही है, आरएम भी सही, जब कुछ सब कुछ सही है, तो अब जो शक है वो सीधा बैलेंसिंग रॉड, बुश और स्टीयरिंग के ऊपर जाता है। और क्योंकि सेंटर माउंटिंग भी जो है फटी हुई है वहाँ पे, तो उसकी वजह से भी थोड़ी साउंड आ सकती है। हमने इसकी साउंड प्रॉब्लम जो है सॉल्व करने की कोशिश की, लेकिन इसका साउंड जो है वो बिल्कुल भी नहीं गया, जिसके कारण क्या है कि अब हम गाड़ी के लगभग सभी चीज़ों को खोलकर चेक कर रहे हैं। और सच बताऊं तो ऐसी गाड़ी टच करने से पहले हम लोग थोड़ा सा सोचते इसलिए हैं, क्योंकि प्रॉब्लम क्या है कि अगर गाड़ी पे आप थोड़ा सा रिस्क नहीं लेना चाहते हो, तो प्रॉब्लम क्या है कि फिर कोई भी अगर काम कर रहा है उस पर, तो ना तो वो स्पेयर पार्ट्स मंगा के चेक करेगा, ना फिर वो किसी तरह से चेक करेगा। क्योंकि क्या होता है कि कई मैकेनिक क्या करते हैं कि मार्केट पे अपना नाम ख़राब कर लेते हैं। उसका कारण ये है कि उसमें कहीं ना कहीं जो गलती है वो कस्टमर की होती है, क्योंकि कस्टमर जो है पार्ट्स के ऊपर रिस्क लेना नहीं चाहते हैं। क्योंकि क्या होता है कि सपोज़ मान लीजिए अगर मेरा कोई पार्ट ख़राब है और मैं उसको ब्रांड न्यू के साथ कंपेयर करना चाहता हूँ, जैसे कि मान लीजिए मैंने कोई नया पार्ट मंगाया, तो वो वापस नहीं करते हैं, और ये चीज़ कस्टमर नहीं समझते और ना समझना चाहते हैं। उनको बस ये एक चीज़ है कि हाँ हमने पैसे दिए और हमारा काम हो जाना चाहिए। लेकिन बाहर में क्या है कि या तो मैकेनिक जो है अपना सारा स्पेयर खुद ही रखे, और क्योंकि ऐसी गाड़ियों के स्पेयर कोई नहीं रखना चाहता, क्योंकि एक तो वो जल्दी निकलते भी नहीं है, और निकलेंगे नहीं तो फिर वो सामान रखे एक समय बाद ख़राब होता है, जिसके कारण कि कोई रिस्क लेना नहीं चाहता। अब इस गाड़ी में क्या है कि कस्टमर जो है ना तो सस्पेंशन का रिस्क ले रहे हैं, ना तो इसकी जो माउंटिंग ख़राब हुई है ना उसका रिस्क ले रहे हैं। तो हम लोग अब लगभग सारी चीज़ें जो हैं वो खोल कर चेक कर रहे हैं कि कहाँ से साउंड है। वैसे साउंड जो है लेफ़्ट साइड से है, लेकिन हम आगे का लगभग पूरा सब कुछ खोल के चेक कर रहे हैं। स्टीयरिंग भी हमने चेक कर लिया, कहीं से साउंड नहीं है। सस्पेंशन मैंने चेक कराया था, तो सस्पेंशन भी जो है, जो सस्पेंशन का काम करते हैं उन्होंने कहा था कि सस्पेंशन बिल्कुल ओरिजिनल कंडीशन में है, इसको रिपेयर कराने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन फिर भी जो कस्टमर है वो अभी भी टिके हुए हैं कि हमारा सस्पेंशन ख़राब है। सर्विस सेंटर वालों ने कहा है कि हमारा सस्पेंशन ख़राब है, इसका मतलब वो ख़राब है। अब मैं इनके पैसे बचाने की कोशिश कर रहा हूँ और ये जो है मेरे ऊपर बिलीव नहीं कर रहे हैं, तो इसीलिए हम लगभग सारी चीज़ें खोल रहे हैं गाड़ी की, और सभी चीज़ों को खोलकर चेक कर रहे हैं कि कहीं और से साउंड तो नहीं है। और जहाँ से भी साउंड होगा तो हम वहाँ पर एक एक्स्ट्रा वॉशर लगा के टाइट करेंगे। अभी हम इसकी गियर बॉक्स की माउंटिंग खोलने वाले हैं, फिर सारी माउंटिंग लगभग खोल के, ये आप देख सकते हैं गियर बॉक्स की नीचे वाली माउंटिंग जो ख़राब है, फिर ये माउंटिंग जो है ये भी हम खोलेंगे अभी, और सभी को चेक करेंगे कि क्यों जो है गाड़ी में साउंड आ रही है। और लगभग हम लोग ने सब कुछ जो है वो चेक कर लिया है। मुझे नहीं लग रहा है कि गियर बक्से वाली माउंटिंग है, और फिर भी हम खोल कर इसको चेक करेंगे कि क्या कारण है कि साउंड जो है वो आ रहा है। और अगर लास्ट तक भी अगर ये प्रॉब्लम नहीं सॉल्व होती है तो हम माउंटिंग और जो शॉकर है, अगला शॉकर जब वो हम चेंज करेंगे, या तो रिपेयर कराएंगे, क्योंकि रिपेयर कराने में भी कॉस्टिंग काफ़ी ज़्यादा आती है इसकी।
जो इसका सस्पेंशन है उसकी रिपेयरिंग कॉस्ट जो है वो नियर अबाउट आएगी। जो ऊपर का बफर माउंट है वो 600 से 800 रुपये के करीब का मिलता है, ओरिजिनल की बात कर रहे हैं। और जो सस्पेंशन है वो वेल्डिंग किया हुआ है, तो कई बार क्या होता है कि शॉकर काटना पड़ता है इसकी वजह से। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं। शॉकर रिपेयर में भी जो है नियर अबाउट खर्चा आता है कि 27-2800 के करीब का एक रिपेयरिंग कॉस्ट आ जाता है मारुति के कंपेयर करके। मारुति में 2500 में दोनों सस्पेंशन बन जाते हैं। और इसमें क्या है कि कुछ ऐसी गाड़ियां हैं जिनके ये सिंगल सस्पेंशन रिपेयर में भी काफ़ी ज़्यादा खर्चा आ जाता है। और मारुति की अगर कंपेयर करें तो इसका सस्पेंशन जो है उससे डबल रेट में है और इसका रिपेयरिंग कॉस्ट भी डबल है। और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं इस कार में जो कि काफ़ी नज़रअंदाज की जा सकती हैं, और लेकिन फिर भी कस्टमर उसको नज़रअंदाज नहीं कर रहे हैं। ये एक तरह से ठीक भी है, लेकिन अगर हम माउंटिंग ये जो हम चेक कर रहे हैं ये माउंटिंग बिल्कुल भी ख़राब नहीं है, फिर भी हम चेक कर रहे हैं इसको किस कारण से साउंड आ रही है। हमें प्ले का जो है वो शक लग रहा है कि शायद माउंटिंग में प्ले हो, तो हम नीचे और ऊपर की तरफ एक एक वॉशर डाल के उसको फिट से टाइट कर देंगे कि अगर प्ले होगा भी तो उस वॉशर की वजह से अगर ख़त्म हो जाएगा। तो हम लोगों ने लगभग सभी चीज़ें अब चेक कर रहे हैं कि कहीं कोई घिसने का साइन तो नहीं है। लेकिन गियर बक्से में हमें हल्का सा शाइनी पार्ट दिख रहा है। तो कई बार क्या होता है कि कंपनी अगर किसी पार्ट को फिट करती है तो पार्ट थोड़े से शाइनी होते हैं, तो उसके कारण भी ये चीज़ें आती हैं। तो अगर आप ये सब दिमाग में मत रखिएगा कि हाँ शाइनी पार्ट है तो इसका मतलब वो टकरा रहे हैं, नहीं। जब वो फैक्ट्री फिटेड होते हैं तो वो उसी तरह मिलेगी। जब भी कोई साउंड आता है तो वहाँ पर स्क्रैच के साउंड आती है। जब भी कोई चीज़ किसी चीज़ से रगड़ती है तो स्क्रैच पता चल जाता है कि हाँ भाई ये चीज़ यहाँ पर रगड़ रही थी। तो हम लोग भी लगभग सभी चीज़ें चेक कर ली हैं और हमें कहीं फॉल्ट नहीं दिख रहा है किसी गाड़ी में। और हमने सारी चीज़ें खोल कर चेक कर ली, ये माउंटिंग हमें सही लग रही है। बस एक जो है गियर बक्से के नीचे जो सपोर्ट इंजन और गियर बक्से को सपोर्ट देता है माउंटिंग, वो एक माउंटिंग फटी हुई है। बाकी इस गाड़ी में मुझे और कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही है। लेकिन कस्टमर जो है वो अड़े हुए हैं कि उनका सस्पेंशन ख़राब है, तो इसीलिए हम उनकी वजह से जो है पूरी तरह से इस गाड़ी को चेक कर रहे हैं। तो चलिए फटाफट हम इसको चेक कर लेते हैं। तो गाड़ी हमने पूरी चेक कर ली और चला के भी चेक कर ली, और जो साउंड है इसका वो साउंड अभी भी आ रहा है। और ये साउंड गुड़गुड़ का साउंड है, जिससे कि ये काफ़ी कम साउंड है। ऐसा लग रहा है कि कोई चीज़ कट गई हो या कुछ हो गई। लेकिन यहाँ पे क्या है कि अगर सस्पेंशन ख़राब होता है तो सस्पेंशन झटका मारता है, बहुत ज़ोर से मारता है। तो यहाँ पे वो भी दिक्कत नहीं है। शॉकर और बॉडी में अगर गैप रहता है तब इस तरह की साउंड आती है। लिंक रॉड कटता है तब आती है, बैलेंसिंग रॉड बुश होती है। इस गाड़ी की लगभग सारी चीज़ें सही हैं क्योंकि कार अभी तक चली नहीं है और ये जो है कल दिल्ली जाने वाली है। तो अब हो सकता है वो पार्ट्स दिल्ली से लेके आएँ। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।